तो गाइस आज रहने वाला हूँ मैं जंगल में 24 आवर्स, वो भी इस खतरनाक जंगल में। तो आज देखते हैं गाइस। ये गाइस जंगल यहाँ से स्टार्ट शुरू होने वाला है। यहाँ से आगे से बहुत खतरनाक वगैरह है। तो भाई यहाँ पे जब भी है ना बहुत सेफ्टी के साथ आने के लिए मैं जाके लाया हूँ। यहाँ पे कैमरा मैन 2 लोग हैं यहाँ पे। तो फिर भी मैं यहाँ पकड़ता हूँ। यहाँ पे एक नदी गुजरती है बहुत बड़ी, 7 वगैरह मिले तो अच्छा है। बहुत खतरनाक जंगल देखिए। यहाँ से निकलना इतना मुश्किल है, बात ही मत पूछो। तो भाई ये तुम देख सकते हो पूरे का पूरा पानी वगैरह यहाँ पे भरा हुआ है। यहाँ पे कैंपिंग वगैरह नहीं कर सकते बिल्कुल भी। वहाँ पे सांप वगैरह है, वहाँ पे सांप वगैरह है। चलो यहाँ से निकल रहे भाई, क्योंकि बहुत खतरनाक है ये चीज़ वगैरह। कभी भी किसी भी समय में भाई नदी के पास में कैंपिंग वगैरह नहीं करनी चाहिए। तो भी मेरे पास तो अच्छा टेंट वगैरह नहीं है, नहीं तो भाई यहाँ पे कैंपिंग वगैरह करता हूँ। तो चलो भाई वीडियो एंड तक देखना और लाइक सब्सक्राइब कीजिए करो। तब तक मैं क्या करता हूँ, बाहर अपना लोकेशन वगैरह देखती है पिक्चर वगैरह देख रहा है। तो भाई यहाँ पे मुझे थोड़ा वगैरह अच्छा वगैरह लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ी सी अच्छी लोकेशन वगैरह है। नहीं तो भाई वो नदी में जल्दी वगैरह बिल्कुल कर नहीं सकते। तो क्या करते हैं, यहीं पे अपना टेंट वगैरह लगाते हैं जल्दी से। और बारिश का भी बहुत अगला मौसम है, कभी भी आ सकती है। तो चलो मैं लगा लेता हूँ टेंट वगैरह। तो भाई यहाँ पे रहना सेफ तो नहीं है, फिर भी यहाँ पे नेट गुजरने वाला हूँ फुल। तुम देख सकते हो भाई पूरे का पूरा अच्छा है नहीं कुछ। यहाँ पे बिच्छू वगैरह भी हो सकते हैं और सांप वगैरह भी हो सकते हैं यहाँ पे। तो अभी क्या करते हैं, नेट वगैरह लगा लेता हूँ फिर मिलता हूँ। तो फाइनली गाइस अपनी यहाँ पे मैंने टेंट वगैरह लगा दिया है कम्प्लीटली। अब क्या करते हैं, कुछ खाने के लिए कुछ बनाते हैं। अभी शाम वगैरह बहुत हो चुकी है। तो क्या करते हैं, जल्दी से लकड़ियाँ वगैरह लेके आते हैं और बनाते हैं यहाँ पे कुछ खाने के लिए। तो चलो जल्दी से बनाते हैं। मच्छर वगैरह बहुत ज़्यादा है, तो चलो अपने देरी कर बनाते हैं। तो गाइस तो तुम देख सकते हो पवन वगैरह बहुत ज़्यादा है, इसलिए भाई मैंने यहाँ पे बिछा दिया है। अंदर बिछाना चाहिए था, मेरी बहुत गलती हो चुकी है। अब क्या करते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा आग वगैरह चलाना बाकी है। आग वगैरह चले तो मैं जल्दी से तो गाइस बार बार ये बर्ता वगैरह बुझ जा रहा है, इसीलिए भाई लकड़ियाँ बहुत नीली हो रही है। तो भाई आज क्या करता हूँ, आज मैं मेज बनाता नहीं हूँ, ऐसे सो जाता हूँ। चलो भाई ऐसे सो जाते हैं, नहीं तो भाई मेज वगैरह तो होने वाली नहीं है वैसे भी। तो यार बार बार बर्ता वगैरह बुझ जा रहा है, तुम देख सकते हो यहाँ पे। जैसे ही जब ऑन होता है वैसे ही ऑफ हो जाता है। चलो भाई आज ऐसे सो जाता हूँ। बस थोड़ा सा घूम लेते हैं यहाँ पे। नींद वगैरह वैसे नहीं आ रही है, मूड बहुत ख़राब हो चुका है, क्योंकि वैसे एक तो वैसे भी यार बर्ता अगर हुआ नहीं मेरे से, और वैसे भी भाई ये हो गया सीन। अब क्या करते हैं, आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए भाई कमेंट कर देना, उस टॉपिक के ऊपर वीडियो लेके आऊँगा। कल तो भाई मैं कुछ चलाने के लिए लेके आऊँगा, क्योंकि बर्ता जल्दी जल्दी हो सके।